Rajnath Singh will be here with us in a few minutes. Before we begin with the formal proceedings, I would just like to brief you about the proceedings. We'll have some patriotic songs by performers of Bharatiya Vidya Bhavan. Once the minister comes, there will be national anthem, US as well as Indian, and then it will be followed by speeches from Consul General Ambassador and the Honorable Minister. There will be also an opportunity to take a photo with the Honorable Minister. I would request you all that as this is a large crowd and we need to finish the program in time, we need to have row-wise photos with the Honorable Minister on the stage. Minister will keep standing on the stage, and each row, our colleagues will be there who will accompany you over the stage and from this side. And then after taking the photo, everyone can go take the exit. I understand. I would request everyone to cooperate in this logistical exercise. I hope it will be smooth. I would also request you all to put the mobile phones in silent mode. I understand it is difficult to switch it off, but if you could all put it in silent mode, it will be good. With this, I would like to welcome the performers of Bharatiya Vidya Bhavan, Mr. Deepak Dabe. From Bharatiya Vidya Bhavan, we'll introduce them and we'll have a bouquet of patriotic songs from them. Thank you. Namaskar. I would request Mrs. Sanyukta Sen, Ms. Shruti Sen, Mrs. Pragya Jadhav, Devanshi Mehta, Anju Modak and Bhushan Kale. Thank you very much, ladies and gentlemen. We'll start with Vande Mataram by Sanyukta Senji. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Sujalam, Sufalam. Shitalam Shashi Shyamalam Mataram Vande Mataram Vande Mataram Vande Mataram Vande Mataram Shubhra Jyotsna Pulakita Yamini Phulla Kusumita Drumadala Shobhini Suhasini Sumadhura Bhashini Sukhadam Varadam Mataram Vande Mataram Vande Mataram Vande Sapt Koti Kantho Kal Kal Ninad Karale Di Sapt Koti Kantho Bhuja Idrita Kara kara bale
बोला केनो माए तो बोले नमामि तारिणीं रिपुदलवारिणीं मातरं वंदे मातरं वंदे मातरं वंदे मातरं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हम बुलबुले हैं इसकी हम बुलबुले हैं इसकी हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा पर्वत वो सबसे ऊंचा हम साया आसमां का पर्वत वो सबसे ऊंचा हम साया आसमां का वो संतरी हमारा वो संतरी हमारा वो पासवा हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियां गोदी इसकी हजारों नदियां गुलशन है जिनके दम से गुलशन है जिनके दम से रश्के जना हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा मजहब नहीं सिखाता आपस में वैर रखना मजहब नहीं सिखाता आपस में वैर रखना वतन है हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हम बुलबुले हैं इसकी हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा सारे जहां से अच्छा सारे जहां
से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। पासे सभी पलट गए दुश्मन की चाल के, पासे सभी पलट गए दुश्मन की चाल के, अक्षर सभी पलट गए भारत के भाल के, मंजिल पे आया मुल्क हर बला को टाल के, मंजिल पे आया मुल्क हर बला को टाल के, सदियों के बाद फिर उड़े बादल गुलाल के। हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। तुम ही भविष्य हो मेरे भारत विशाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। देखो कहीं बर्बाद ना हो ये बगीचा, देखो कहीं बर्बाद ना हो ये बगीचा, इसको हृदय के खून से बापू ने है सींचा, रखा ये चिराग शहीदों ने बाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। दुनिया
से रखना नवासता, दुनिया के दाव पैच से रखना नवासता, मंजिल तुम्हारी दूर है लंबा है रास्ता, भटका न दे कोई तुम्हें धोखे में डाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के, हम लाए हैं तूफान से किश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। The next song needs slight introduction, because I think more or less we are hearing it for the first time. This is by Veer Savarkar when he was in the prison. And he was, you know, he was passionate about his motherland, and he wrote in Marathi, Ne majasi ne parat matru bhumila, sagara pran tadmalla, sagara pran tadmalla, pran tadmalla. Hear this heart-moving rendering from Pragya Jadhav. Ne majasi ne परत मातृभूमिला सागरा प्राण तळमळला सागरा निमजसीने भूमातेच्या चरण तला तुझ धूता मी नित्य पाहिला होता मज बदलासी अन्य देशी चल जाऊ सृष्टीची विविधता पाहू तै जननी रत फिर हशंकित ही झाले परी तुवा वचन तिजरी धले मार्गज्ञ स्वये मीच पृष्ठी वाहीन त्वरितया परताणीन विश्वसनोया तव वचनी जगदनुभव योगे बनुनी तव अधिक शक्त उद्धरणी ये त्वरे कथुन सोडिले तिजला सागरा प्राण तळमळला सागरा निमजसीने परत मातृभूमिला सागरा प्राण तळमळला सागरा सागरा सागरा। नेक्स्ट इज अ पोएम बाय सुभद्रा कुमारी चौहान. आई थिंक एवरीबडी मोर ओर लेस हैव हर्ड दिस पोएम. झांसी की रानी खूब लड़ी मर्दानी. इनफैक्ट आई डोंट नो बट आई केम टू नो फ्यू डेज बैक ओनली बट वेल आई वॉज रीडिंग द हिस्ट्री आई वॉज नेवर गुड इन हिस्ट्री बट सुभद्रा कुमारी चौहान वॉज द फर्स्ट फीमेल सत्याग्रही विद गांधी जी एंड शी वॉज द फर्स्ट फीमेल सत्याग्रही टू बी अरेस्टेड बाय द गवर्नमेंट एंड जेल. सो दिस इज पोएम बाय सुभद्रा कुमारी चौहान.
सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने ब्रुकिटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी, चमक उठी सन 57 में वो तलवार पुरानी थी, बुंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी, लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, कुलदेवी उसकी भी आराध्य भवानी थी, हुई वीरता के वैभव के साथ सगाई झांसी में, हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़िया कब भाई, रानी विधवा हुई है विधि को भी नहीं दया आई, बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया, राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया, फौरन फौजे भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज झांसी आया, अश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी, बुंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, चीनी राजधानी दिल्ली की लखनऊ छीना बातों बात, कैद पेशवा बिठुर में हुआ नागपुर का भी घात, उदयपुर तंजोर सतारा कर्नाटक की कौन भी साथ, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्र निपात, हुआ यज्ञ प्रारंभ, हुआ यज्ञ प्रारंभ उन्हें तो सोई ज्योत जगानी थी, महलों ने दी आग झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी, झांसी चेती दिल्ली चेती लखनऊ लपटे छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी, उनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद आसमानों में, जख्मी होकर वॉकर भागा उसे अजब हैरानी थी, बुंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर से ना घिर आई, अब के जनरल स्मिथ सम्मुख था उसने मुंह की खाई थी, पर पीछे यूरोज आ गया हाय गिरी अब रानी थी, तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, रानी एक शत्रु बहुतेरे होने लगे वार पर वार, घायल होकर गिरी सिंहनी उसे वीर गति पानी थी, बुंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी, रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी, मिला तेज से तेज तेज की वह सच्ची अधिकारी थी, जाओ रानी याद रखेंगे ये कृतज्ञ भारतवासी, ये तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी, होए चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी, तेरा स्मारक तू ही होगी तू खुद अमिट निशानी थी, बुंदे ले हर बोलो के हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो। थैंक यू। कुछ ही मिनटों में मंत्री जी हमारे बीच उपस्थित होंगे, आप सबसे अनुरोध है कि धीरज बनाए रखें। भारतीय विद्या भवन के कलाकारों को परफॉर्मेंस को हमारा हार्दिक अभिनंदन। थैंक यू सो मच फॉर दिस वंडरफुल परफॉर्मेंस। आई अंडरस्टैंड इट वॉज अ वेरी शॉर्ट नोटिस,
but you all came and performed. Thank you so much for that. I would request everyone to rise to welcome the Honorable Minister of Defence of India, Shri Rajnath Singh. Before we begin with the formal proceedings, I would request you all to rise again for the national anthems of United States and India. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming. And the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet जनगणमन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मांगे गाहे तब जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय। अब मैं आग्रह करता हूँ माननीय कौंसुल जनरल श्री संदीप चक्रवर्ती जी का कि वो मंच पे आएं और मंत्री जी का स्वागत करें। आदरणीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी, अमेरिका में भारत के राजदूत श्री हर्षवर्धन श्रृंगला जी एवं रक्षा मंत्री के साथ आए आधिकारिक प्रतिनिधिमंडल के सदस्य, देवियों सज्जनों नमस्कार। ये मेरे लिए सम्मान एवं सौभाग्य का विषय है कि अमेरिका में भारत के राजदूत श्री हर्षवर्धन श्रृंगला एवं भारत के प्रधान कौंसुल आवास की ओर से माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह का अभिनंदन एवं अपनी शुभकामनाएं देने के लिए यहाँ बड़ी संख्या में एकत्रित हुए भारतीय समुदाय और भारत के मित्रों का हार्दिक स्वागत करने का मुझे अवसर मिला है। मैं आज की शाम आपकी उपस्थिति के लिए और उस समर्थन और सहयोग के लिए भी जो आप सदैव संयुक्त राज्य अमेरिका में
भारत के राजनयिक प्रतिनिधि को देते हैं धन्यवाद करता हूं। माननीय रक्षा मंत्री जी, हम आपका न्यूयॉर्क में हार्दिक स्वागत करते हैं और भारत की सामरिक, आर्थिक एवं राजनैतिक स्थिति पर आपके विचार सुनने के लिए उत्सुक हैं। महोदय, न्यूयॉर्क में और उसके आसपास के क्षेत्रों में भारतीय समुदाय न सिर्फ साधन संपन्न व प्रगतिशील है, बल्कि भारत में विकास कार्यों का बारीकी से अनुसरण करता है। मुझे ये बताते हुए प्रसन्नता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे बड़ी भारतीय प्रवासी आबादी लगभग 20 लाख लोग हमारे प्रधान कौंसुल आवास के अधिकार क्षेत्र में रहती है। हमें इस बात का भी गर्व है कि अमेरिका में प्रवासी भारतीयों को संबोधित करने के लिए आपने न्यूयॉर्क को चुना। अमेरिका में रहने वाले भारतीय समुदाय के लोग न सिर्फ भारत की प्रगति में बल्कि अगले 5 वर्षों में भारत को $5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए प्रयासरत है और इस उद्देश्य के लिए अपना योगदान देना चाहती है। इस अवसर पर मैं माननीय रक्षा मंत्री के साथ यहाँ आए आधिकारिक प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों का भी स्वागत करता हूँ और भारतीय समुदाय से परिचय के लिए उनसे खड़े होने का आग्रह करूँगा। प्रतिनिधिमंडल में शामिल हैं श्री अजय कुमार जी, रक्षा सचिव, श्री सुभाष चंद्र जी, सचिव रक्षा उत्पादन, चीफ ऑफ इंटीग्रेटेड स्टाफ वाइस एडमिरल हरि कुमार, श्री सोमनाथ घोष, संयुक्त सचिव, और श्री कुंदन कुमार, माननीय रक्षा मंत्री जी के निजी सचिव। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं अमेरिका में भारत के राजदूत श्री हर्षवर्धन श्रृंगला जी से अनुरोध करूंगा कि वो कृपया मंच पर आए और इस अवसर पर अपने विचार प्रकट करें। धन्यवाद। नमस्कार। हमारे लिए आज बड़ी गर्व की बात है कि हमारे रक्षा मंत्री, माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ऑफिशियल टूर पर यूएसए आए हैं। मैं भारतीय राजदूतावास की तरफ से, भारतीय कॉन्सुलेट न्यूयॉर्क की तरफ से, मेरी तरफ से, हम सभी की तरफ से माननीय मंत्री जी और इनके डेलीगेशन के सीनियर मेंबर्स का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। और मैं इस कार्यक्रम प्रस्तुत करने के लिए मैं कॉन्सल जनरल एम्बेसडर संदीप चक्रवर्ती को धन्यवाद देना चाहूँगा और इनके सहयोगियों को भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। जैसे आप सभी को पता है, भारतीय राजनीतिक क्षेत्र पर माननीय मंत्री जी एक वरिष्ठ नेता हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कैबिनेट में द्वितीय स्थान पे हैं और ये राजनीतिक क्षेत्र में बहुत पहले से शामिल थे। सन 1977 पर उत्तर प्रदेश में मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली थे। 1994 में भारतीय संसद के सदस्य बने थे। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कैबिनेट में कृषि मंत्री थे। भारत के सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे और भारतीय जनता पार्टी भाजपा के 2 बार अध्यक्ष बने। और प्रधानमंत्री मोदी के सरकार में पहला टर्म पर गृह मंत्री थे और चुनाव के बाद भी रक्षा मंत्री बने हैं।
We are very gratified that our Honorable Defense Minister is on an official visit to the United States of America. He has come here for a very important meeting. In fact, this meeting is the highest institutional level meeting between India and the United States, what is called the 2+2 dialogue, which involves our foreign and defense ministers of both countries. Now, one of the areas in which our two countries have made maximum progress in the past few years has been the defense and strategic realm. This is an area where our common values, principles, and ideologies come together. This is an area in which we see the need to cooperate not just bilaterally, regionally, but globally as two of the largest and oldest democracies in the world. And it is in this context we're very fortunate that the Honorable Defense Minister is here with us today. And it is undoubtedly a fact that the meeting that will take place in Washington on the 18th of December will be an important meeting, will be a productive meeting, and will be a highly significant meeting in the relationship between our two countries. मैं जब भारत का राजदूत बनकर यूएसए आ रहा था तो मैं माननीय मंत्री जी के साथ एक कॉल ऑन किया तो उस टाइम मैंने कहा कि जब आप यूएसए आएंगे तो आपके कार्यक्रम कैसे बनाए और माननीय मंत्री जी ने बताया था कि मुझे मीटिंग्स तो करने हैं बायलैटरल तौर पे पर भारतीय समुदाय को ज़रूर मिलने का अवसर चाहिए और आज जैसे कौंसल जनरल संदीप चक्रवर्ती ने बताया हमें बड़ी खुशी की बात है कि ये भारतीय समुदाय न्यूयॉर्क के मुख्य प्रतिनिधियों को कुछ शब्द कहेंगे मैं अब माननीय मंत्री जी को आमंत्रित करता हूँ कि मंच पे आएं और हमारे लिए कुछ बातें कहें बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार पर रोशनी पड़ रही है ये मैं अपनी ओवरकोट पहनकर ही बोलूंगा क्योंकि मैंने नीचे कुछ पहन नहीं रखी है अपनी जैकेट वगैरह यूएस एम्बेसडर श्री हर्षवर्धन जी श्रृंगला एंड मिस्टर संदीप चक्रवर्ती कौंसलेट जनरल और यहाँ मौजूद मेरे सभी मित्रों से ही काम चलेगा आप लोगों ने मेरा स्वागत किया लेकिन आप भारत की एक परंपरा है आप जानते हैं कि स्वागत और अभिनंदन और सलाम दुआ कभी एकतरफा नहीं होना चाहिए इसलिए मैं भी अपनी तरफ से आप सबका स्वागत करता हूं वैसे इसके पहले भी अमेरिका कई बार आना हुआ है मेरा और ये चौथी बार है 2003 से लेकर अब तक जब मैं कि यूएस आया हूँ और मैं यूएस के बारे में अच्छी तरह जानता हूँ और यहाँ पर इंडियन ओरिजिन के और साथ ही साथ इंडियंस पूरी जितनी पॉपुलेशन है इस अमेरिका की उसके अप्रॉक्सीमेटली 1% हैं जहाँ तक मेरी जानकारी है लेकिन मैं बधाई आप लोगों को देना चाहता हूँ बधाई आप लोगों को इसलिए देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने अपनी योग्यता कर्मठता परिश्रम के आधार पर भारतीयों की और भारतीय मूल के लोगों की एक आइडेंटिटी उनके पहचान बनाने में आपने कामयाबी हासिल की है और मैं समझता हूँ कि यह जो ह्यूस्टन का हाउडी मोदी इवेंट हुआ था उसका श्रेय आप किसी को दे दें
लेकिन उसका सबसे ज़्यादा श्रेय यदि आपको देना चाहता हूँ तो आपको मैं देना चाहता हूँ। वो इसलिए देना चाहता हूँ, यदि आप लोगों ने इस अमेरिका में रहकर भारतीय होकर एक अपनी पहचान न बनाई होती, अपनी प्रतिष्ठा न बनाई होती, अपनी साख न बनाई होती, तो शायद वो हाउडी मोदी इवेंट यहाँ पर न होता। भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है, इसके कारण हाउडी मोदी इवेंट हो गया। एक फैक्टर यह भी है, लेकिन एक फैक्टर यह भी है कि आप लोगों ने यहाँ पर रहकर अपनी योग्यता, प्रतिभा, क्षमता, कर्मठता के आधार पर अपनी एक पहचान बनाई है। इस कारण भी हाउडी मोदी इवेंट हुआ, और वह कितनी चौंकाने वाली घटना थी, मैंने मुझे हमारे लिए तो बहुत ही चौंकाने वाली घटना थी, क्योंकि जब चीफ मिनिस्टर गुजरात रहते हुए नरेंद्र भाई मोदी को उस समय इसी यूएस में वीजा नहीं मिला था, और 5 वर्षों के अंदर ही ऐसे हालात हो गए कि अब यूएस के प्रेसिडेंट उनके साथ डायस शेयर कर रहे हैं। ये कोई छोटी बात नहीं है, इसीलिए मैं आपको क्रेडिट देना चाहता हूं, इसकी बहुत बड़ी बात है। और हम जैसे लोग जितने भारतीय हैं ना, जब देखते हैं कि इंडियन हो अथवा इंडियन ओरिजिन के लोग हैं, जब कहीं पर यदि नाम रोशन करते हैं अथवा कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ कर गुजरते हैं अथवा उन्हें एक्स्ट्राऑर्डिनरी उनके जीवन में कुछ हासिल हो जाता है, तो हम लोगों का भी सीना चौड़ा होता है। अब जैसे मैं बताऊं अपने लिए, अब गूगल की पेरेंट कंपनी है ना अल्फाबेट, अब सुंदर पिचाई है, जब उसको हेड करने की जब जानकारी हम लोगों को मिली तो मेरा भी सीना 56 इंच का हो गया। भाई इसमें गर्मी हो रही है। लाइट पड़ गई थी। चलिए, तो मैंने कहा 56 इंच वैसे मैंने नापा नहीं, क्षमा कीजिएगा, इससे ज्यादा भी हो सकता है। लेकिन खुशी होती है जब इंडियन ओरिजिन के लोग कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी हासिल करते हैं अथवा एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ करते हैं, तो उसमें ज़्यादा खुशी होती है। और यहाँ तक भारत का प्रश्न है, तो भारत में गवर्नमेंट क्या कर रही है, कैसे कर रही है, मुझसे बेहतर आप जानते हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अमेरिका में रहने वाले जितने इंडियन अथवा इंडियन ओरिजिन के लोग हैं वह भारत की एक्टिविटीज़ से बराबर अपने को अपडेट रखते हैं। यह सबसे बड़ी विशेषता आप लोगों की है, और मैं जानता हूं कि बहुत सारे जो भारत में रहने वाले लोग हैं उनसे ज़्यादा वहां की एक्टिविटीज़ के बारे में अपडेट यदि कोई रहता है तो हमारे अमेरिका के लोग रहते हैं। मैं सच कह रहा हूं, हकीकत है। अब इसे तो आप स्वीकार करेंगे कि इस समय एक डिसाइसिव गवर्नमेंट है, हमारे प्राइम मिनिस्टर के डिसाइसिवनेस में मैं समझता हूं कि कोई क्वेश्चन मार्क नहीं लगा सकता मोदी जी के। गवर्नमेंट बनने के बाद हम लोगों ने यह विचार किया कि आज़ादी हासिल हुए लगभग काफ़ी लंबा समय गुजर गया, 47 में आज़ादी भारत को हासिल हुई, और बहुत सारी कॉमन मासेज की जो बेसिक नीड्स हैं, जो बुनियादी आवश्यकताएं हैं, पहले उनको पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। इसीलिए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कई मेजर स्टेप्स लिए कि लोगों के पास अपना आवास होना चाहिए, आवास है तो उसमें शौचालय होना चाहिए, बिजली होनी चाहिए, खाना बनाने के लिए कुकिंग गैस सिलेंडर की व्यवस्था होनी चाहिए, यह सब सारी बुनियादी आवश्यकताएं उनकी पूरी होनी चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होना चाहिए, यह भी एक प्रकार से बेसिक नीड्स से थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन इसकी भी ज़रूरत होती है।
इन सब सारी चीज़ों पर गवर्नमेंट ने अपने को कंसंट्रेट किया। अब जहाँ तक हाउसिंग स्कीम का प्रश्न है, हम लोगों का यह संकल्प है कि 2022 आते आते हमारे भारत में एक भी परिवार ऐसा शेष नहीं बचेगा जिस परिवार को अपना सिर ढकने के लिए एक पक्का घर न मुहैया हो जाए, ऐसा एक परिवार भी शेष नहीं बचेगा। और इस समय भी जो हम उनको घर मुहैया कराने का काम कर रहे हैं उसमें बाकायदे फर्स्ट क्लास का टॉयलेट है, बिजली है, और उसमें यदि गरीब माताएं बहनें जाती हैं जिनके पास की खाना बनाने के लिए कुकिंग गैस सिलेंडर नहीं है, उनको कुकिंग गैस सिलेंडर भी दे रहे हैं। अब आपको जानकर आश्चर्य होगा कि देश में 8 करोड़ से ज़्यादा फैमिलीज़ को हम लोगों ने कुकिंग गैस सिलेंडर ये मुहैया कराया है, मोर देन 8 करोड़। मैंने भारत में की हालत तो आप जानते ही हैं, वहाँ पर टॉयलेट्स नहीं थे। मैंने आप गांव में चले जाइए, शायद 2-4 ऐसी फैमिलीज होती थी जिनके घर में टॉयलेट नहीं होते थे, लोगों को बाहर जाना पड़ता था ओपन डेफिकेशन के लिए। अब क्या आप कल्पना कर सकते हैं कोई प्राइम मिनिस्टर इस बारे में भी सोचेगा कि भारत ओपन डेफिकेशन फ्री होना चाहिए? आज मैं कह सकता हूं कि मोर देन 700 डिस्ट्रिक्ट इस समय ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुके हैं। ये कोई छोटा मोटा कोई अचीवमेंट नहीं है। तो इस प्रकार की जो बेसिक नीड्स थी पहले, उनको पूरा करने के लिए कुछ हम लोगों ने मेजर स्टेप्स उठाए। इकोनॉमी का जहां तक प्रश्न है, इस समय जरूर लोग कुछ कहते हैं कि साहब एक ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन है। मैं भी इसे स्वीकार करता हूं, ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन है तो उससे भारत भी किसी न किसी हद तक प्रभावित है। लेकिन मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहना चाहता हूं कि इस संकट से भारत जल्दी ही कुछ ही महीनों के अंदर उभरेगा। यह हमारे लिए कोई बहुत चिंता का विषय नहीं है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने कई ऐसे मेजर स्टेप्स लिए हैं। कुछ पैकेजेस की, इकोनॉमिक पैकेजेस की भी हम लोगों ने घोषणा की है। अब इस सीमा तक चले गए कि बैंक को भी और हमारी नॉन बैंकिंग फाइनेंस जो कंपनीज हैं उनको भी, और साथ ही साथ जो क्रेडिट लेने वाले लोग हैं, कर्ज लेने वाले लोग हैं उनको, लेंडर्स इन तीनों को साथ बैठा रहे हैं। कई ऐसे कार्यक्रम सारे देश भर में हुए हैं, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन का मुकाबला हम कर सकते हैं तो जो कंज्यूमर्स डिमांड को बढ़ाकर ही कर सकते हैं। और पहली बार ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन से भारत प्रभावित नहीं हुआ है। कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जैसा इकोनॉमिस्ट था जब देश का प्राइम मिनिस्टर, उस समय भी भारत ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन से प्रभावित हुआ था। और आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी भी थे, उस समय भी भारत ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन से प्रभावित हुआ था। लेकिन जितना भारत को प्रभावित होना चाहिए इस ग्लोबल इकोनॉमिक रिसेशन के कारण, वो नहीं हो पाया। कारण उसका यह कि दूसरी कंट्रीज के कंपैरिजन में यहां पर कंज्यूमर्स डिमांड यह कंपैरेटिवली बेटर है, इस कारण प्रभावित नहीं हो पाया। हम इस संकट से उभरेंगे, निश्चित रूप से उभरेंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारे हम लोगों ने कई स्टेप्स लिए हैं। अब करप्शन पर प्रतिबंध लगाने के लिए भी, अब एक मैं उदाहरण देना चाहता हूं कि बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट एक हुआ करता था, 88 में पास हुआ। माने वो ऐसा एक्ट पास हुआ था कि उसमें आप चार्जशीट भी नहीं फाइल कर सकते। अब उसमें हम लोगों ने अमेंडमेंट कर दिया है, अमेंडमेंट करके उसे लागू कर दिया। यानी अब बेनामी प्रॉपर्टी रखकर अब कोई सरकार की नजरों से बच नहीं सकता है, वो बिहाइंड बार होगा ही होगा। माने सिस्टम को इफेक्टिव, एफिशिएंट और ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए भी कई मेजर स्टेप्स हम लोगों ने लिए हैं। स्वाभाविक है कि उससे कंट्री की इकोनॉमिक कैपेबिलिटी बढ़ेगी, ये बट नेचुरल है, बढ़ेगी। स्ट्रक्चरल और प्रोसीजरल रिफॉर्म्स भी बहुत सारे किए हैं। अब एक मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं, जैसे कानून बहुत सारे लॉज और एक्ट्स ऐसे होते हैं जो बहुत पुराने पड़ जाते हैं, उनका कोई रेलेवेंस रह नहीं जाता,
तो 47 से लेकर 2014 तक 1300 ऐसे पुराने जो एक्ट्स थे उनको पिछली गवर्नमेंट्स ने, जितने भी गवर्नमेंट्स रही हैं उन्होंने समाप्त किया था, लेकिन 5 वर्षों के अंदर हम लोगों ने 1500 पुराने कानूनों को समाप्त कर दिया। 1500 इस प्रकार कई स्टेप्स हम लोगों ने इस दृष्टि से भी लिए हैं। और इधर हाल फिलहाल कुछ घटनाएं ऐसी रही हैं, मैं समझता हूं आप लोगों की क्यूरियोसिटी होगी उसके बारे में जानने की। धारा 370 जम्मू कश्मीर की, पहले तो मैं आप लोगों को यह बता दूं, कि धारा 370 ये क्या है आप लोग अच्छी तरह जानते होंगे, मुझे बहुत ज़्यादा इसके बारे में जानकारी देने की ज़रूरत नहीं, बताना मैं ये चाहता था। पहले हम भारतीय जनसंघ के रूप में काम करते थे, 51 में भारतीय जनसंघ इस पॉलिटिकल पार्टी की स्थापना हुई थी, और उसके बाद 80 में आकर हम लोग उसी को भारतीय जनता पार्टी के रूप में जाने लगे। उस समय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हमारे लीडर हुआ करते थे, पार्टी प्रेसिडेंट हुआ करते थे। उन्होंने कहा कि भाई जम्मू कश्मीर का संविधान अलग है, भारत का संविधान अलग है, जबकि जम्मू कश्मीर भारत का ही पार्ट एंड पार्शल है। वहाँ का झंडा फ्लैग अलग है और हमारा फ्लैग अलग है। और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर होता था उसको वजीर आजम बोलते थे, प्रधानमंत्री बोलते थे, एक देश में दो प्रधानमंत्री कैसे हो सकते हैं। तो डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी ने कहा कि एक देश में दो विधान यानी दो संविधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं रह सकते हैं, एक विधान, एक प्रधान, एक संविधान होना चाहिए। और उस समय हम लोगों ने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में डाला था कि यदि हमारी गवर्नमेंट इस देश में बनी और भारत की पार्लियामेंट में हमको क्लियर मेजॉरिटी हासिल हुई तो हम यह दो विधान, दो प्रधान, दो संविधान भारत से समाप्त करेंगे और एक संविधान, एक प्रधान और एक निशान होगा। इसे लागू कर दिया ना, हो गया ना, हो गया। मैं इसलिए आपसे लोगों से पूछ रहा हूं क्योंकि इंडिपेंडेंट इंडिया में, आजाद भारत में सबसे बड़ी क्राइसिस जो रही है, जिसे मैं मानता हूं इंडियन पॉलिटिक्स के लिए सबसे बड़ी क्राइसिस जो रही है, पॉलिटिशियंस के वर्ड्स और डीड्स, कृति और कथन, उनके कहने में और करने में बराबर अंतर रहा है। इलेक्शन मैनिफेस्टो में बहुत सारी चीज़ें लिख दी जाती थी लेकिन वो चीज़ें पूरी नहीं होती थी, गवर्नमेंट यदि उनकी बन जाती थी तो उनके वर्ड्स और डीड्स में बहुत ज़्यादा अंतर रहता था पॉलिटिशियंस के। मैं समझता हूँ कि पॉलिटिशियंस के वर्ड्स और डीड्स, उनके कहने में और करने में अंतर होने के कारण ही भारत की पॉलिटिक्स और भारत के पॉलिटिशियंस के प्रति भारत के अंदर एक क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी, एक विश्वास का संकट पैदा हुआ था। सबसे बड़ी चुनौती थी कौन ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जो भारत की पॉलिटिक्स में पैदा हुए इस क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी को एक चैलेंज के रूप में स्वीकार कर ले। मैं कह सकता हूं विश्वास के साथ उस चैलेंज को भारतीय जनता पार्टी ने स्वीकार किया है और हमने उस पर कामयाबी पाई। हमने जो कहा है वो किया है, 51 में जो कहा है क्लियर मेजॉरिटी मिलने के बाद उस जाकर अब पूरा किया है। 51 में कहा था उसको जाकर पूरा किया। राम जन्मभूमि, मुझे याद है जब हम लोग इलेक्शन, क्योंकि लगभग 6 वर्षों तक तो मैं ही पार्टी प्रेसिडेंट था, जब भी इलेक्शन एजेंडे में चीजें डाली जाती थी लोग कहते थे अभी जब होता है लोग राम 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 के नाम पर ही ये चुनावी वैतरणी पार करना चाहते हैं, चुनावी कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, हमारा वो चुनावी एजेंडा नहीं था, इलेक्शन एजेंडा नहीं था राम मंदिर बनाना, ये हमारा कमिटमेंट था। हम कहा हम लोगों ने कि जब हम अवसर हमको मिलेगा तो पहले कोशिश करेंगे
यदि न्यायालय से यदि हो गया फैसला तो हो गया, नहीं तो फिर यदि पार्लियामेंट से कानून बनाने की जरूरत हुई तो कानून भी बनाएंगे। और आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने, देश की सबसे बड़ी अदालत ने ही, अब अयोध्या की धरती पर जहां रामलला पैदा हुए थे वहां भव्य राम मंदिर बनने का मार्ग प्रशस्त कर दिया। अब बजाइए संघ को जम के, कोई फर्क नहीं है। नहीं अब यहीं नहीं बजेगा, वहां भी बजेगा। और दूसरी चीज सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, यह मैं जानकारी आपको दे दूं कि जब मैं इसके पहले होम मिनिस्टर था तो 2016 में ही मैंने इस बिल को बनाया था और उसमें पार्लियामेंट में यह बिल पेश भी हुआ था। लेकिन फिर अपोजिशन की तरफ से डिमांड आई, थोड़ा सा हमारा लिबरल एटीट्यूड रहता है, तो मैंने कहा कि भाई ठीक है, लोग ये डिमांड कर रहे हैं कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को इसको भेजना चाहिए, तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों की ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बना दीजिए और इसके बारे में वह बिल्कुल थारोली इसको देख ले और वेल कंसीडर्ड उनका भी कोई व्यू यदि आ जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो उन लोगों ने लगभग 2-2.5 साल लगाए उसमें और 2018 में नवंबर या दिसंबर में ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी। तो 2019 जनवरी के महीने में फिर से मैंने इस बिल को पेश किया था और यह बिल संसद में पास हुआ, कोई शोर शराबा नहीं। लेकिन राज्यसभा में उस समय हमारी मेजॉरिटी नहीं थी इसलिए यह बिल पास नहीं हो पाया था। अब है, हो गया। अब ये उस समय जब बिल बनाया गया था उसके पीछे मंशा यह थी कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ये तीनों हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, यहाँ के माइनॉरिटीज़, चाहे वो हिंदू हों, चाहे वो सिख हों, चाहे क्रिश्चियन हों, चाहे वो पारसी हों, चाहे ईसाई हों, चाहे बौद्ध हों, जैन हों, यह जो उन देशों में रहते हैं जिनका रिलीजियस परसिक्यूशन होता है, धार्मिक उत्पीड़न होता है और धार्मिक उत्पीड़न के कारण आकर उन्होंने भारत में शरण लिया है, तो ऐसे सारे लोगों को हम सिटीजनशिप देंगे। और उस समय एक प्रोविजन और मैंने कर दिया था कि दिसंबर 2014 तक हमारे पीएस बैठे हैं, ये मिस्टर कुंदन कुमार उस समय थे, यही सब लोग काम में लगे थे। तो अब कानून तो बन गया, वो एक्ट बन गया है, लेकिन ये एंटी मुस्लिम नहीं है, मुस्लिम्स का इससे कोई लेना देना नहीं, लेना देना नहीं है। कोई ये कह सकता है कि साहब आप हिंदू को देंगे, ईसाई को देंगे, बौद्ध को देंगे, सिख को देंगे, जैन को देंगे, पारसी को देंगे, जितने इंडियन ओरिजिन के लोग इन तीनों देशों में हैं और जिनका रिलीजियस परसिक्यूशन हो रहा है, यदि वह भारत में शरण लेते हैं तो उनको सिटीजनशिप आप देंगे, हिंदू मुस्लिम को क्यों नहीं देंगे? मुस्लिम को इसलिए नहीं देंगे कि ये तीनों कंट्रीज जो हैं ये थियोक्रेटिक स्टेट हैं, इस्लामिक स्टेट हैं और इस्लामिक स्टेट में इस्लाम धर्म मानने वाले का रिलीजियस परसिक्यूशन तो कम से कम नहीं हो सकता। और कोई परसिक्यूशन हो जाए तो मैं मान लूंगा, रिलीजियस परसिक्यूशन उसका नहीं हो सकता क्योंकि उस स्टेट का रिलीजन ही इस्लाम है, इसलिए नहीं दिया। नहीं तो हम कास्ट, क्रीड और रिलीजन के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन करने वाले हम लोग नहीं हैं, हम लोग कोई भेदभाव नहीं करने वाले। और मैं कह सकता हूं, मैं तो लखनऊ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, लखनऊ में मुस्लिम हमको वोट देता है और आपसे भी मैं कहूंगा कि इस आधार पर कभी भी भेदभाव नहीं करना चाहिए। लोग कहते हैं कि साहब ये कम्युनिटी ऐसी है, वैसी है, ऐसा है, वैसा है, ये कर देना चाहिए, वो कर देना चाहिए। मैंने कहा कि हमारे कल्चर ने नफरत करना नहीं सिखाया हमको, नफरत करना नहीं सिखाया। भारत में रहने वाले हर मुसलमान को मैं अपना भाई मानता हूं, अपने परिवार का सदस्य मानता हूं।
भारत का चरित्र जरा देखिए, दुनिया के किसी देश ने, चाहे दुनिया का कोई बड़ा ताकतवर देश हो, वसुधैव कुटुंबकम का संदेश यदि किसी देश दुनिया में किसी देश की धरती से गया है तो केवल भारत की धरती से गया है, दुनिया के किसी और दूसरे देश की धरती से नहीं गया है। द होल वर्ल्ड इज अवर फैमिली, सारा विश्व ही हमारा परिवार है, केवल भारत की धरती से गया है, दुनिया के और किसी देश की धरती से नहीं गया है। यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे, जो पिंड में है वही ब्रह्मांड में है, जो जड़ में है वही चेतन में है, जो सूक्ष्म में है वही विवर्त में है, जो छोटे में है वही बड़े में है, जो मेरे में है वही तेरे में है, यह है हमारी आइडियोलॉजी, यह है हमारी आइडियोलॉजी। मैं जानता हूं कि जब मैं हम जैसे लोग जब ये मैं ये बात बाहर बोलता हूं कभी कभी तो हमारे पार्टी वाले भी कहते क्या भाई साहब आप, और अमेरिका वगैरह में तो ज्यादा लोग ऐसे हैं, अरे राजनाथ जी तो बड़े ढीले ढाले हैं सब, ये क्या बोल दिया, ये इलाज नहीं है। नहीं, कभी सोचना भी नहीं चाहिए। हम किसी के मन के अंदर अपने व्यवहार के कारण सेंस ऑफ एलियनेशन पैदा करके उन पर विजय नहीं हासिल कर सकते। किसी को यदि अपना बनाना है तो उनके अंदर सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस पैदा करके ही हम उनको अपना बना सकते हैं। कोई कहे कि भाई लाख करो कुछ कामयाबी नहीं मिलेगी, आप भले ही मत करो लेकिन नफरत मत करो। कानून बन गया है, सिटीजनशिप मिलेगी, और वैसे इस कानून के पास होने के पहले ही वीजा रूल में मैंने अमेंडमेंट कर दिया था 2015 में ही, और सिटीजनशिप मिलनी प्रारंभ हो गई थी। बहुत सारे सिंधी, बहुत सारे बौद्ध, बहुत सारे सिख लोगों ने सिटीजनशिप पहले भी ले ली थी, ये काम पहले ही मैंने कर दिया था। तीन तलाक के बारे में भी जो हम लोगों का फैसला है वो तो आपको मालूम ही होगा, वो भी कोई दुर्भावना से ये कोई फैसले किए गए हैं ऐसा नहीं है भाई। जैसे हमारी हिंदू माँ बहन है वैसे मुस्लिम माँ महिलाएं भी हमारी माता बहन ही हैं, बेटियां हैं, उनके साथ इनजस्टिस होगी तो भारत उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। और आप ये कहेंगे कि साहब उन्हीं के बारे में क्यों होता है, उन्हीं के बारे में क्यों होता है भाई, यहां हमको गड़बड़ी दिखाई देगी वहीं करेंगे ना। और दूसरी चीज, हम ये नहीं देखते कि हमारे वोट बैंक पर इसका क्या असर पड़ेगा। हम पॉलिटिक्स केवल गवर्नमेंट बनाने के लिए नहीं करते हैं, हम पॉलिटिक्स करते हैं तो देश बनाने के लिए पॉलिटिक्स करते हैं, समाज बनाने के लिए पॉलिटिक्स करते हैं। जो करते होंगे करें, हम लोगों ने गवर्नमेंट चलाई है, मैं समझता हूं कि एक आग पद देश में बचे होंगे ना तो हर पोस्ट पर मैं रह चुका हूं। कोई कह दे, कोई बता दे, मैंने हमारे साथ तो बहुत सारे कम से कम सवा हजार डेढ़ हजार से तो ज़्यादा आईएएस ऑफिसर्स और इधर उधर के सब ऑफिसर्स काम किए होंगे। चीफ मिनिस्टर था तो 900 तो केवल या 950 तो आईएएस और आईपीएस थे यूपी में। कोई ये बतला दे कि हम लोगों ने मिनिस्टर रहते हुए भी कहीं किसी को बतलाया कि यह गलत काम है इसको कर दीजिए, मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं नहीं कह सकता कोई। वैल्यूज के प्रति अपना कमिटमेंट होना चाहिए। अब वैल्यूज की पॉलिटिक्स यदि नहीं है तो उस पॉलिटिक्स का कोई मतलब नहीं है। मैं तो कभी कभी, अब आप लोग कितना समझ पाएंगे तो मैं नहीं जानता हूं, लेकिन मैं लोगों को बतलाता था अपने पार्टी वर्कर्स को, मैंने कहा देखो राजनीति जो है ना, राज और नीति ये दो शब्दों को मिलाकर बना हुआ है, और नीति ये संस्कृत में होता है, संधि विच्छेद जानते हैं, कितने लोग जानते हैं संस्कृत में, अच्छा बहुत लोग जानते हैं। नीति ये संस्कृत के नए धातु से बना है जिसका अर्थ होता है ले जाना, टू कैरी ऑन, किधर ले जाना, सन्मार्ग की ओर ले जाना। ऐसा राज यानी ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम,
ऐसी गवर्नमेंट जो समाज को सन्मार्ग की ओर ले जाने का काम करे, उसे ही हम राजनीति कहते हैं। लेकिन विडंबना यह है कि यह राजनीति शब्द अपना अर्थ भी खो चुका है, अपना भाव भी खो चुका है। तो मैं अपने पॉलिटिकल वर्कर्स से यही कहता हूं, बीजेपी के लोगों से, आइए हम सभी लोग मिलजुल कर यह संकल्प लें कि इस राजनीति शब्द का अर्थ और भाव जो भारत में पूरी तरह से खो चुका है, उसे पुनः हम भारत में स्थापित करेंगे। कोशिश जारी है, काम सब ठीक ठाक हो रहा है। अमेरिका के साथ तो सब बाइलेटरल रिलेशंस वगैरह सब ठीक ठाक हैं, सही सलामत हैं, और डिफेंस का जहां तक सवाल है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। और मैं तो कभी कभी महसूस करता हूं कि आईटी सेक्टर में भी अमेरिका के लोगों को भारत आना चाहिए। नहीं आना चाहिए? जाना चाहिए। अरे मैं आएंगे तो कंपटिटिवनेस उनकी भी बढ़ेगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, तो उनको भी आना चाहिए यार। अब ज्यादा नहीं बोलूंगा, नहीं तो आप लोग भी कहेंगे कि बोर कर दिया। नहीं, बहुत हो गया। वैसे हमारे यहां सेना भी वैसे हमारे तीनों चीफ्स होते थे, आर्मी के, नेवल और एयर, तीनों के, अब सीडीएस बनाने जा रहे हैं। ज्वाइंटनेस तीनों के अंदर, तीनों सर्विसेज जो हैं उनके अंदर, उनके भी ज्वाइंटनेस होनी चाहिए। इसलिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जल्दी ही नियुक्त करेंगे हम लोग, जल्दी तय करेंगे। और अब सेना का भी करिश्मा देख ही लिया है आपने। नहीं, मारना भी होता है तो अपनी अपने घर में बैठ के नहीं मारते, उनके घर में जाके मारते हैं। और अभी हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो फैसला किया था, वो रफेल लेने का, जिस पर कि बहुत शोर शराबा लोगों ने मचाया था, उस रफेल को लेने के लिए मैं गया ही था, शायद आपने देखा, पता नहीं, नहीं देखा। अब वो आ गई है। यदि आतंकवादी ठिकानों का सफाया करना होगा तो हमको वो पाकिस्तान प्लेन लेके जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, भारत से ही। जय श्री राम। हाँ, ये तो है, ये तो बात सही है, मेरा डायलॉग है। वैसे मैं डायलॉग बोलता नहीं हूँ, लेकिन निकल गया होगा कभी। हाँ, वो तो बोला, वो तो एजेंडा सेट हो गया। नहीं, तो बात क्या होगी, पीओके तो अपना है ही। वो है ही, ईमानदारी की बात है कि है। अब रफेल पर जब मैं बैठा तो हमसे लोग पूछ रहे थे, साहब आपकी इतनी उम्र हो गई, आपको डर नहीं लग रहे थे? मैंने कहा, जिंदगी में ईश्वर की कृपा रही है कि व्यक्ति से, परिस्थितियों से मुझे कभी भय नहीं लगा है। और चाहे जो कुछ भी हुआ हो, संकोच लगता है, शर्म लगता है, लिहाज होती है, लेकिन भय नहीं लगता है। भाई तय है, जो आया है जाना है, जब खुदा को मंजूर होगा तो चलेंगे, ये तो सब तय है पहले से। अब जब मैं उसमें बैठा तो मैंने पूछा, वो उस पर, वो कौन थे जो कैप्टन उसके, जो पायलट, तो वो भी फ्रेंच थे। तो मैंने पूछा, कैप्टन एट व्हाट स्पीड यू आर फ्लाइंग, तो उसने कहा कि 800 या कुछ ऐसे ही बताया, 800 to 900 या समथिंग। तो मैंने कहा, बट इट कैन फ्लाई विद द सुपरसोनिक स्पीड, तो उसने कहा यस सर। तो मैंने कहा, डोंट वरी, गो हैड विद द सुपरसोनिक स्पीड।
बात सुनो शोर मचाया, उन्होंने कहा आई एम प्राउड ऑफ यू सर, प्राउड ऑफ यू सर। तो ऐसे सेना की ताकत बड़ी है मैंने, लेकिन देखिए भारत का मैंने कितना प्रिकॉशन भारत लेता है, शायद आपका ध्यान न गया हो इसको। हम चाहते तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पर भी आक्रमण कर सकते थे, हम चाहते कोई सिविलियन कोई ऐसी कोई जगह होती या कहीं से उठाकर बम फेंकते और कहीं पर भी पाकिस्तान में हम आक्रमण कर देते, उसमें 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 जिनको मरना होता मर जाते। नहीं, देखिए भारत का चरित्र, हमने प्रिकॉशन क्या लिया है? नहीं, जहां टेररिस्ट रहते हैं, जहां ट्रेनिंग होती है, केवल उस एस्टेब्लिशमेंट को सफाया करना चाहिए। इसमें माइन्यूटली ऑब्जर्व करने की जरूरत यह है, उसका सफाया करना चाहिए, और केवल उसी का किया है। टेररिस्ट मारे गए, एक भी सिविलियन नहीं मारा गया, और न तो पाकिस्तान के किसी भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पर हमने हमला किया। हम किसी कंट्री के सॉवरेंटी पर कोई हमला कभी नहीं करना चाहते, यह है हमारा चरित्र। मनुष्य को जिंदगी में बड़प्पन अपना नहीं छोड़ना चाहिए। हमारे अटल बिहारी वाजपेयी भी कहा करते थे, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं हो सकता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं हो सकता। मैं पार्टी जब प्रेसिडेंट था तो उस समय ही मैंने यदि कोई कोट लगवा रखा था अपने, उसमें तो केवल यही लगवा रखा था, और हमारे होम मिनिस्ट्री में था, पता नहीं डिफेंस मिनिस्ट्री में आ गया होगा, यहाँ लगा है या नहीं लगा, यही मैंने लगवाया था। दूसरी चीज की इवन पाकिस्तान के साथ भी हम लोग अच्छे रिश्ते बनाकर रखना चाहते हैं। अटल जी तो पैदल चल कर गए, उन्होंने उसके एवज में हमको दिया क्या? कारगिल दिया। अब मुझे याद है कि उस समय पार्टी प्रेसिडेंट था मोदी जी कि जब गवर्नमेंट बनी, हम दोनों बैठे सब लोग, और मोदी जी ने कहा भाई सारे नेबरिंग कंट्रीज के जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं उनको ओथ सेरेमनी में बुलाना चाहिए। बड़ा फैसला था। मैंने आप समझ लिया हमारे प्रधानमंत्री की सोच कैसी है, नेबरिंग कंट्रीज के साथ हमको रिलेशंस अच्छे बना के रखने चाहिए, और उनको बुलाया हम लोगों ने। अब पाकिस्तान किस तरीके से हमारे साथ व्यवहार करता है यह आप देख लीजिए। और अटल जी तो बार बार कहा करते थे भाई याद रखना, जिंदगी में दोस्त बदल सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं बदल सकता। उसी सिद्धांत पर हम लोग चलते हैं। तो अच्छा लगा आप लोगों से मिलके, और कुछ पूछना पाछना तो नहीं है? आइए कभी भारत में तो कभी। हाँ ये बात सही है, शॉर्ट है। आए नहीं जानता हूँ ये मैं, नहीं मैं तो यहाँ न्यूयॉर्क में न्यू जर्सी में लगभग 1,500-2,000 लोगों को एक बार एड्रेस किया था मैंने। कई आ चुका हूँ कई बार, इसलिए प्रवासी भारतीयों को भी एक बार एड्रेस किया है मैंने, पूरे लगभग काफ़ी लोग गए थे, कहाँ मध्य प्रदेश में शायद कार्यक्रम था या कहाँ था, वहाँ भी। हाँ 2 साल में आते ही हैं अभी, फिर 8 या 9 जनवरी को जिन प्रवासी भारतीयों को कुछ अवार्ड वगैरह मिला है उनको भी संबोधित करने का है, किसी ने कार्यक्रम लिया है मेरा। इसमें ऐसे कोई अवार्डी होंगे तो आप आएंगे तो भेंट होगी आपसे। हाँ हाँ बोलिए पूछिए, नहीं लोगों को देर भी हो रही होगी। नेशनल सीक्रेट एक्ट फॉर व्हाट? क्या हम लोगों की कहाँ लीक होती है? नहीं नहीं कहीं लीक नहीं होती है। सुनाई नहीं दे रहा वहां से। यहाँ क्या क्या के स्विस? अच्छा अच्छा
नहीं नहीं जाने दीजिए, खुदा खुदा को जो मंजूर होगा वही होगा। किसी के बारे में, इवन अपोजिशन के बारे में भी मैं कभी कमेंट नहीं करता हूँ, और इन व्यक्तिगत मैंने जीवन में नहीं किया है, बचपन से नहीं किया है। कभी पढ़ा होगा आपने? नहीं किया, नहीं करता। ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी की पॉलिसीज पर तो हम कर सकते हैं, उसकी आलोचना कर सकते हैं, लेकिन मैं व्यक्ति विशेष पर कभी अटैक जिंदगी में कभी नहीं किया है। हाँ, करेंगे तो सजा मिलेगी। इनको जो काम करना होगा करेंगे। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूँ बिल्कुल, लेकिन इससे सहमत नहीं हूँ कि हम इग्नोर कर रहे हैं। लेकिन कहाँ बोलना चाहिए, कब बोलना चाहिए, कितना बोलना चाहिए, वो सब जानते हैं। आज यहाँ जरूरत होती है बोलते हैं। अब जैसे मैं बैंकॉक में था तो इंडिया के, चाइना के डिफेंस मिनिस्टर बाई चांस डिनर के समय मेरे बगल में ही बैठे थे। तो मैं इसके पहले मैं इंडो चाइना बॉर्डर पर गया था, जहाँ पर हमारी आर्मी के जवान रहते हैं। तो सामान्यतः मैं जाता सियाचिन गया, और आदत है कुछ ऐसी प्रकार के कठिन जगहों पर जाने की। तो मैं गया तो वहाँ पर थोड़ा सा मुझे जो बोलना चाहिए वही मैं बोला। मैंने चीन को ललकारा नहीं, मैंने कहा भाई मैं तो एल ए सी पर जो PLA है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी उनकी, और अपनी आर्मी इंडियन आर्मी, दोनों की सूझबूझ की मैंने बहुत सराहना की। मैंने कहा दोनों बहुत ही सूझबूझ से काम कर रहे हैं, बहुत ही धैर्य से काम कर रहे हैं कि ALAC पर जो है कन्फ्रंट्रेशन को स्केलेट नहीं होने देते। ये स्टेटमेंट सही था कि नहीं? कितने लोग इंडोर्स करते हैं? और सभी जगह ललकारा नहीं जाता है। हाँ तो सुनिए, तो ये मैं पूरा कर लूँ पहले। तो ऐसा हुआ कि मैंने कहा कि मैंने तो ये स्टेटमेंट दिया, लेकिन मेरे वहाँ बॉर्डर पर पहुँचते ही चाइना ने रिएक्ट किया, और खूब छपा अखबारों में कि चाइना ने आपत्ति की है मेरे वहाँ के इंडो चाइना बॉर्डर के दौरे पर। तो मैं क्यों किया, तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। तो उन्होंने यह कहा कि नहीं सर, आगे कोई कार्यक्रम बनाइए और उधर से मैं आऊँगा, इधर से आप आइए, हम LAC पकड़े होकर शेक हैंड करेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें कभी कभी प्यार से भी ठीक ठाक होती हैं। जी जी, मैंने नेपाल अपनी फ्रेंडली कंट्री मैं कहूँ कि, बल्कि मैं तो सचमुच नेपाल के बारे में कहना चाहता हूँ हमारी फैमिली कंट्री है। फ्रेंडली कंट्री नहीं बल्कि फैमिली कंट्री है। नहीं, पूरी सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, और जो कन्फ्यूज़न है उसको दूर करेंगे। मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि CAB एंटी मुस्लिम नहीं है, एक सेंटेंस में कहना चाहता हूँ। और यदि मुझे कोई बता दे कि ये CAB एंटी मुस्लिम है, तो इस CAB के बारे में हम लोग रीथिंक करेंगे, लेकिन किसी को बताना पड़ेगा। केवल ऐसे हवा बनाने की कोई कोशिश करे और उसके आधार पर नहीं चलेगा। सर, अरे धीरे धीरे तो आ ही रहा है सब। पहले रफेल के एल ले आए, तो फिर देखते हैं उसको आगे। नहीं नहीं, आप बहुत अच्छी बोलते हैं, आप बोलिए। So can you talk about the special forces strategy of India?
नहीं, हमारी पूरी फोर्स ही स्पेशल फोर्स है। नहीं नहीं, अभी मैं समझता हमारी फोर्स की स्पेशलिटी पर संदेह नहीं होना चाहिए, क्योंकि 71 के बाद यही वार हुआ था, ये जो अटैक जो किया है, हमारी स्पेशल फोर्स ना होती तो जाकर अटैक कर देती। और तीन हाँ 98 के बाद हाँ सरेंडर किया था। नहीं नहीं, वो हो सकता है, इस पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन लोगों की हो सकती है, लेकिन मैं मानता हूँ कि जो उस समय की गवर्नमेंट ने किया है उस पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर उस समय के जो डिसीजन लिए उसको सबको एक्सेप्ट करना चाहिए। केवल पॉलिटिक्स के लिए ही, मैंने कहा ना, पॉलिटिक्स केवल गवर्नमेंट बनाने के लिए नहीं की जाती है, पॉलिटिक्स देश बनाने के लिए की जाती है। हर चीज की हम आलोचना ही करते रहें, उससे देश नहीं आगे बढ़ेगा। जी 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 अब सब होगा ना, अब क्या, अब कहीं कोई कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, सब अपने आप होता चला जाएगा। अब आप कोई यहाँ से भी जाकर ज़मीन खरीदना चाहे ज़मीन खरीद सकता है, शादी ब्याह सब कुछ है, कुछ है ही नहीं। अब तो कोई प्रतिबंध है ही नहीं, जैसे उत्तर प्रदेश में वैसे कश्मीर में, जैसे बिहार में वैसे कश्मीर में, जो करना चाहें करिए। जी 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 जनसंघियों को टेररिस्ट, अरे नहीं जाने दीजिए, ईश्वर करे सद्बुद्धि दे सबको। जी अच्छा, एक मिनट, हाँ ठीक है, हाँ होता है होता है, कर रही है ना, नहीं हमारी शुभकामनाएं और अच्छा करें, नहीं करेंगे, सब करना चाहते हैं लोग करेंगे, नहीं नहीं वो सब उसके लिए सब सिस्टम वगैरह खुद डेवलप काफ़ी हुआ है और भी आगे हो रहा है, और उसे काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं उसमें। कौन है? अरे कानून अपना काम कर रहा है, मैंने रिवेंजफुल हम कभी नहीं हो सकते किसी के प्रति, हाँ कानून अपना काम कर रहा है, कानून को काफ़ी इफेक्टिव बनाया गया है। मैंने कहा ना कि बहुत सारे, अब जैसे मैं बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट की ही मैंने चर्चा आपसे की, मैंने पहले 88 में एक कानून बना था तो उसमें चार्जशीट भी फाइल नहीं की जा सकती थी, अब तो एक्ट में इतना चेंज ला दिया कि अब चाहे उनको एकदम बिल्कुल बिहाइंड बार ही नहीं, जो करना हो सब कर डालिए, उनकी संपत्ति भी जब्त कर लीजिए। तो बहुत सारे ऐसे स्ट्रक्चरल प्रोसीजरल बहुत सारे रिफॉर्म्स हुए हैं जिनका कि असर अब दिख रहा है। अब जस्ट प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में
नहीं नहीं सभी सभी लोग उनके बारे में नहीं बोल सकते हैं, प्रेसिडेंट हैं पार्टी के, अब सबको कमेंट भी नहीं करना चाहिए उनके बारे में, हमारे साथ अच्छे रिलेशंस हैं, माने भारत के साथ। किसके किस पर अच्छा कॉमन सिविल कोड, नहीं नहीं कई स्टेट्स में तो पहले से भी है, गोवा वगैरह में एक और स्टेट में ये पहले से है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लेकिन भारत को एक और अखंड रखने के लिए जो भी स्टेप्स लेने पड़ेंगे वह सब स्टेप्स हम लोग लेंगे, पूरी तरह से आप आश्वस्त रहिए। बस इन्हीं शब्दों के साथ अब मुझे मुझे कहा गया है कि अब ख़त्म करना है। भाई अब तो जितना मैक्सिमम हो रहा किया ही जा रहा है, और सिख समुदाय को अलग मानकर हम लोग नहीं देखते, सिख समुदाय के कंट्रीब्यूशन को भारत तो कम से कम कभी नहीं भूल सकता। मैं बतलाऊं कि भारत के कल्चर को प्रोटेक्ट करने में जितनी बड़ी सेक्रीफाइसेस सिख कम्युनिटी ने दी है उतनी किसी ने नहीं दी है, किसी ने नहीं दिया। अब इसमें मुझे सोचने दीजिए। अब उन्हें जो करना था किया उन्हें, ठीक किया, अच्छा किया, बस इतना ही हमारा रिकमेंड है। हाँ बिल्कुल वो कर रहे हैं, निर्भया में तो किया है, डेथ सेंटेंस का प्रोविजन है, निर्भया एक्ट में डेथ सेंटेंस का प्रोविजन है, लेकिन उसको और इफेक्टिव कैसे बनाया जाए। आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट में मैंने खड़े होकर बोला था, जब इस पर काफ़ी चर्चा हो रही थी तो मैंने कहा था कि जो स्पीकर क्या आप इस पर एक डिबेट कराना चाहते हैं तो डिबेट कराइए, और जितना स्ट्रिंजेंट बनाया जा सकता है वो एक्ट वो बने, उसके लिए हम तैयार हैं। ठीक चलें, बहुत बहुत धन्यवाद।